हे गाइस, वेलकम टू एनोनिमस किलोमीटर्स। आज हम पहुंचे हुए हैं द वेरी फेमस वोल्केनो पानीपुरी आयुष पानीपुरी सेंटर पे। देखते हैं इनका कंप्लीट प्रोसेस। बहुत ही डिफरेंट तरीके से पानीपुरी बनाते हैं और लास्ट में हम इनका ट्राई करेंगे द वेरी फेमस भेल यानी चूरमा। यहाँ लोकल लैंग्वेज में इसे चूरमा बोलते हैं, जो बहुत ही डिफरेंट और टेस्टी होता है। देखते हैं कंप्लीट वीडियो। पानीपुरी के बाद हम लोग ट्राई करेंगे इनका बहुत ही ज़्यादा फेमस चूरमा यानी कि भेल का चूरमा। ये बहुत ही डिफरेंट तरीके से और से कोई ज़्यादा नहीं है। सो देखते हैं ये कैसे बनाते हैं। कि ये चूरमा बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी है, बहुत ही टेस्टी है, चटपटा सा है बिल्कुल। सो पानीपुरी के बाद इसे एक मस्ट ट्राई है।